अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत से हैं? आज हम जिस परिंदे का तारुफ आपसे करवाने जा रहे हैं उसको हुदहुद कहते हैं। उर्दू में इसका नाम हुदहुद है, इंग्लिश में इसको होपो कहते हैं और पंजाबी में किल्ली दरखान या किल्ली घान इसका नाम है। ये ऐसा परिंदा है जो मुख्तलिफ ऊंची जगहों पर बैठकर अपनी मखसूस आवाज़ निकालता है, जिससे पूरा इलाके में एक खूबसूरत समा पैदा हो जाता है। ये हुदहुद शहरों में तो बहुत कम नज़र आते हैं, लेकिन गांव के लेवल पे ये मुख्तलिफ छतों के मुडेरों पे बैठ के भी ये मखसूस आवाज़ निकालते हैं और अपने साथी को पुकारने के लिए असल में तो ये आवाज़ होती है। और ये परिंदा ऐसा है जो तकरीबन बाहर आने का ऐलान भी करता है। ये तकरीबन साल के दूसरे महीनों में ये आवाज़ नहीं निकालता, लेकिन गर्मियों शुरू होती ही आवाज़ निकालनी शुरू कर देता है। ये अपने घोंसले दरख्तों के तनों, खुले तने उनके अंदर ये बनाता है, जहाँ पे अपने अंडे और बच्चे देता है और उनको बड़ी मेहनत से पालता है। और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो फिर अपनी राह लेते हैं और उड़ जाते हैं वहाँ से। ये ज़मीन को खोद कर इसकी वहाँ से कीड़े मकोड़े और इस किस्म की चीज़ें जो है अपनी खुराक का हिस्सा बनाता है। इसकी साख्त ऐसी अल्लाह ताला ने बनाई है कि इसकी बहुत लंबी चोंच होती है जो बड़ी तेज़ होती है और ज़मीन के अंदर तक ये अपना खुराक तलाश कर लेती है। और सर के ऊपर बड़ी खूबसूरत टोपी बनी होती है और बड़ा ये कलरफुल और ख़ूबसूरत परिंदा है। ये परिंदा साल में तकरीबन 1 या 2 दफ़ा अपने अंडे और बच्चे देता है और ये एक सीज़न के लिए अपना जोड़ा बनाता है और उसके बाद ये अकेले अकेले ज़िंदगी गुजारते हैं। और हर साल ये अपना जोड़ा तलाश करने के लिए ये मखसूस आवाज़ें मुख्तलिफ जगहों पर बैठ कर निकालता है। हुदहुद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पाया जाता है। इनकी ज़्यादा तादाद एशिया, यूरोप और अफ्रीकी ममालिक में पाई जाती है और इन ममालिक में ये बहुत ज़्यादा फलता फूलता है। और जो ज़्यादा ठंडे इलाके हैं वहाँ पे इसकी तादाद बहुत कम देखी गई है। हुदहुद के बारे में ये भी मशहूर है कि ये ज़मीन के अंदर होने वाली जो हरकत होती है उसको भी सुन सकता है। इसका जो निज़ाम होता है बड़ा सेंसिटिव किस्म का होता है सुनने का। ये उन आवाज़ों को भी सुन सकता है जो ज़मीन के नीचे मुख्तलिफ कीड़े रेंग रहे होते हैं। लेकिन इसकी कोई ऑथेंटिक चीज़ तो नहीं है, लेकिन मे भी हो सकता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और इस पर शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग।